अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, वेलकम टू लाइफ विद मुन्ना। आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। आज की वीडियो में आपके साथ शेयर कर रही हूँ कहवा की रेसिपी। सर्दियाँ स्टार्ट हो चुकी हैं और नज़ला जुकाम खांसी का इशू हमारे साथ रहता है, तो ये बहुत ही आसान सी कहवा की रेसिपी है। इंशाल्लाह आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगा, ये बनाकर पिए। अब सबसे पहले हम देखते हैं कि हमें इसके लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए। हमें सबसे पहले लेंगे अदरक के मैंने कर लिए हैं स्लाइसेस। आप 1 इंच तक का पीस ले लें और उसको छील के बारीक से स्लाइसेस कर लें इस तरह से, ठीक है। और इसके बाद हम लेंगे सौंफ ले रहे हैं मैं हाफ टी स्पून के बराबर। हाफ टी स्पून हमने ले लेनी है सौंफ। और इसके बाद दालचीनी पाउडर में ले रही हूँ हाफ टी स्पून से भी कम लिया है मैंने। आप सिनेमन स्टिक भी ले सकते हैं, दालचीनी की जो स्टिक होती है वो भी आप लेके ऐड कर सकते हैं। मैंने घर में ही उसी स्टिक को ग्राइंड किया हुआ है, ठीक है। और इसके बाद 1 लेमन लूंगी मैं, ये हम बाद में ऐड करेंगे। सबसे पहले हम ये 3 चीज़ें ऐड करेंगे, ठीक है। और ये मैं बना रही हूँ 2 कप के लिए। उसके लिए मैं ये 1 कप जो है इस साइज़ का 4 कप पानी ले लेंगे हम, ठीक है। जितना आप कप पीना चाहते हैं उससे डबल आप पानी ऐड कीजिएगा। ये मैंने ऐड करके और तीनों चीज़ें जो थी वो इसमें पानी में ऐड करके चूल्हे पे हम रख देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसको हिला के हमने और चूल्हे पे रख देना है। इसे हमने 15 से 20 मिनट तक पकाना है। तो ये पकता रहेगा और हाफ हो जाएगा, ठीक है, तब हमने इसको पीना है, ठीक है। इस तरह से हमें इसका कलर चाहिए प्यारा सा। और ये हो चुके थे 15 से 20 मिनट और कहवा हमारा तैयार है। इसके बाद हम चूल्हा बंद करके इसे तो सर्व करेंगे। सबसे पहले 1 चम्मच शहद का ऐड करेंगे, ठीक है। और शहद ये जो है खांसी और नज़ले के लिए भी अच्छा है और इसमें अच्छा सा फ्लेवर भी देगा। चीनी मत ऐड कीजिएगा, शहद ऐड कर लें। और इसमें कहवा हम ऐड कर देंगे छान के, ताकि जो थोड़ा बहुत सौंफ वगैरह हो वो छानी जाए, ठीक है, और मुंह में नहीं आएगी। और इसके बाद हाफ लीमू हमने ऐड कर देना है। 2 कप बनाया है तो हाफ लीमू 1 कप में ऐड कर देंगे, हाफ 1 में। ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे, वो ज़्यादा खट्टा हो जाएगा और पिया नहीं जाएगा। इसको अच्छे से मिक्स करके आप सर्व करें। इंशाल्लाह ज़रूर आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। आई होप कि आपको पसंद आए और सब बिल्कुल ठीक ठाक रहिएगा। कमेंट्स में बताएं आपको कहवा की रेसिपी कैसी लगी। ट्राई करके ज़रूर फीडबैक दीजिएगा। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।